Hello students, today we have been given a question from sound intensity in decibels concept, and the question says that the sound intensity level at a point 4 meter from the point source is 10 decibel. Then the sound level at a distance 2 meter from the same source will be. Options are 26 decibel, 16 decibel, 23 decibel and 32 decibel. So हमें क्वेश्चन दिया गया है कि साउंड इंटेंसिटी लेवल एक पॉइंट सोर्स से 4 मीटर की दूरी पे 10 डेसिबल है, तो साउंड लेवल एट अ डिस्टेंस 2 मीटर फ्रॉम द सेम सोर्स कितना होगा? So we will solve this question. First of all, we will write what's given in the question. We have been given sound level at a distance 4 meter from a source is from a point source is 10 decibel. हमें दिए गए कि साउंड इंटेंसिटी लेवल एट अ डिस्टेंस 4 मीटर फ्रॉम अ पॉइंट सोर्स इज 10 डेसिबल, और हमें पूछा गया है कि उसी पॉइंट सोर्स से 2 मीटर के डिस्टेंस पे साउंड लेवल कितना होगा. सो इन स्टेप वन वी विल सॉल्व दिस क्वेश्चन. हम देखेंगे स्टेप वन में क्या होता है. स्टेप वन में हम जानते हैं कि जो इंटेंसिटी होता है आई इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/r². मतलब इंटेंसिटी जो होता है वो आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है. ठीक है, आर जहाँ पे डिस्टेंस होता है फ्रॉम द डिस्टेंस ऑफ द सोर्स फ्रॉम दैट पॉइंट जहाँ पे हमें साउंड लेवल निकालना है. ठीक है, अब हम देखेंगे कि यहाँ पे हम I1 के लिए जब I इज इक्वल टू I1 है तो R इज इक्वल टू R1 है जो कि है 4 मीटर. ठीक है, 4 मीटर, और बीटा इज इक्वल टू बीटा 1 है जो कि है 10 डेसिबल. ये साउंड लेवल है 10 डेसिबल. आई इंटेंसिटी ऑफ साउंड है. ठीक है, 10 डेसिबल. नाउ जब आई इज इक्वल टू I2 होगा तो आर इज इक्वल टू R2 होगा, वो होगा 2 मीटर, और बीटा इज इक्वल टू बीटा 2 हमें निकालना है. बीटा इज इक्वल टू बीटा 2 हमें निकालना है. ओके, नाउ अब हम जानते हैं कि जो बीटा होता है वो होता है 10 log base 10 I1/I0. जो बीटा होता है log 10 log base 10 I/I0. ओके, ये बीटा का फॉर्मूला होता है जो कि साउंड इंटेंसिटी लेवल इन डेसिबल होता है. ओके, और यहाँ पे I0 जो होता है ये होता है 10⁻⁻12 वाट पर मीटर स्क्वायर. ओके, ये फिक्स्ड है. सो हम इसमें देखेंगे जो बीटा 1 होगा सिमिलरली इसी फॉर्मूला में वो होगा 10 log base 10 I1/I0. और बीटा 2 होगा सिमिलरली वो होगा 10 log base 10 I2/I0. नाउ अब हम दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बीटा 1 माइनस बीटा 2 जो होगा वो हमारे पास आएगा 10 log base 10 I1/I2. I1/I2 होगा. ओके, अब आई आर स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है तो इसको हम लिख सकते हैं 10 log base 10 R2²/R1². ओके, हो सकता है ये. अब R2 जो है वो 2 मीटर है तो वैल्यूज पुट करेंगे तो 10 log base 10 R2² मीन्स 2 द होल स्क्वायर विच इज 4, और R1² मीन्स 4 द होल स्क्वायर विच इज 16. ये हो जाएगा 10 log base 10 10 माइनस ऑफ 10 log base 10 4. ठीक है, ये 1/4 होगा तो माइनस हम बाहर ले लिए, मीन्स 10 माइनस बीटा 2 इज इक्वल टू माइनस ऑफ log base 10 4. ओके, तो यहाँ से हमारे पास आएगा 10 माइनस बीटा 2 इज इक्वल टू -6.02. इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा पूरा -6.02. इसको हम सॉल्व करेंगे तो बीटा 2 इज इक्वल टू 16.02 डेसिबल. तो हमारे पास बीटा 2 जो आएगा वो आएगा 16.02 डेसिबल. सो हमारे पास बीटा 2 का जो वैल्यू आएगा वो आएगा अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 16 डेसिबल विच इज ऑप्शन बी. सो हमारा करेक्ट आंसर होगा 16 डेसिबल.
I hope you all understand it well. Thanks. Please subscribe to Melvano YouTube channel.